दोस्तों कभी आपने सोचा है कि अगर हम बिजली के खुले तारों को हाथ से लगा दें तो हमें एक जोरदार झटका लगता है और हम पूरी तरह से घायल हो जाते हैं। लेकिन अगर एक चिड़िया या कोई पंछी बिजली के तार पर बैठा होता है तो उसे करंट नहीं लगता है। दोस्तों आखिर ऐसा क्यों होता है? अगर आप भी नहीं जानते हैं तो आज हम जानेंगे इसी वीडियो में। दोस्तों जैसा कि हम जानते हैं करंट एक तरह का इलेक्ट्रॉनों का फ्लो होना होता है जिसमें इलेक्ट्रॉन तार के सहारे आगे बढ़ते चले जाते हैं और इसी तरह से इलेक्ट्रॉन बिजली के तारों के द्वारा हमारे घरों में बिजली के रूप में पहुंचते हैं और सर्किट के द्वारा ज़मीन में चले जाते हैं। इस तरह से एक सर्किट पूरा हो जाता है। दोस्तों बिजली हमेशा दो प्रिंसिपल पे काम करती है। फर्स्ट प्रिंसिपल, इलेक्ट्रॉन हमेशा आगे की ओर बढ़ते रहते हैं और इलेक्ट्रॉनों को फ्लो करने के लिए एक सर्किट का पूरा होना जरूरी है और अगर सर्किट पूरा नहीं होता तो करंट नहीं फ्लो होगी। सेकेंड प्रिंसिपल है, इलेक्ट्रॉन हमेशा कम रेजिस्टेंस वाले रास्ते को ही चुनते हैं और अगर रास्ते में कोई रेजिस्टेंस हो तो इलेक्ट्रॉन मेटल से होते हुए आगे बढ़ जाते हैं। जैसा कि हम जानते हैं मेटल बिजली का बहुत अच्छा सुचालक होता है। मेटल से बिजली आसानी से एक जगह से दूसरी जगह चली जाती है। इसी तरह से मेटल से बने तारों के द्वारा करंट एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंच जाता है। अगर कोई पक्षी उस खुले तार पर बैठ जाए तो उसे करंट नहीं लगता है, लेकिन जब उसी तार को अगर हम छू लेते हैं तो हमें एक जोरदार झटका लगता है। तो दोस्तों इसका कारण यह है कि जब पंछी खुले तार पर बैठा होता है तो उसका संपर्क उस तार के अलावा किसी और वस्तु से नहीं होता है, जिस कारण इलेक्ट्रॉन अपना सर्किट पूरा नहीं कर पाते हैं और वह बिना रेजिस्टेंस वाले रास्ते से होते हुए आगे बढ़ जाते हैं और पक्षी को कोई करंट नहीं लगता है। इसी प्रकार अगर कोई मनुष्य खुले तार पर बैठ जाए तो उसे भी करंट नहीं लगेगा और बिजली के तारों पर बैठकर किसी वस्तु, पेड़ या बिजली के खंभों को छू लेता है तो उसे एक जोरदार करंट का झटका लग जाएगा। इसी प्रकार अगर कोई पक्षी बिजली के तारों पर बैठा हो और किसी अन्य तार को छू लेता हो तो उसे भी एक जोर का झटका लगेगा। तो दोस्तों आप समझ गए होंगे कि बिजली का करंट जब तक नहीं लगता है जब तक कि सर्किट कंप्लीट ना हो जाए और बिजली को अर्थिंग ना मिल जाए। अगर बिजली को अर्थिंग मिल जाती है तो करंट लगेगा, अगर बिजली को अर्थिंग नहीं मिलता तो करंट नहीं लगेगा।